हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, सबसे पहले तो आप इन पंछियों की आवाज़ सुनिए। ये मैं इसलिए सुना रहा हूँ क्योंकि मेरे पास फ़िलहाल माइक नहीं है। मैं माइक परचेज अभी नहीं कर रहा हूँ क्योंकि बिहार में लॉकडाउन लग गया है और दुकानें अभी खुल नहीं रही हैं, जिससे थोड़ा सा दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। अभी मेरे पास टाइम भी नहीं मिल रहा है क्योंकि मैं भी एक कॉम्पिटिटिव स्टूडेंट हूँ। मैं भी अपना तैयारी करता हूँ। तो दोस्तों, जैसे ही मैं माइक परचेज करूँगा कंटिन्यू वीडियो बनाकर डालता रहूँगा, ठीक है। तब तक के लिए कुछ इधर उधर का आवाज़ आती रहेंगी, तो प्लीज़ उसको आप लोग कॉम्प्रोमाइज़ कर लीजिएगा। मेरा यही प्रयास रहा है कि मैं अपने तरफ से एक अच्छा से अच्छा वीडियो क्वालिटी प्रोवाइड करा सकूँ। हालांकि मैं उसमें बहुत ज़्यादा सफल नहीं हो पाता हूँ, धीरे धीरे हो जाएगा, ठीक है। अगर मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए, क्योंकि जैसे ही मैं वीडियो कोई भी अपलोड करूँ सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन पहुँच सके। थैंक यू सो मच दोस्तों।